अरे ये फुटबॉल किसकी है? इस पे तो अभी लात मारता हूँ। ये ले लात खा। अरे मम्मी मम्मी मम्मी, ये बॉल कहाँ से आई? ये बॉल किसकी है? किसी बच्चे ने फेंकी होगी। अभी रुक जाइए। ले। अरे वाह, ये तो जादुई बॉल है। फिर से आ गई। ले फिर से मारता हूँ। ये ले। अरे मम्मी ये क्या था? अरे यार ये बॉल कहाँ से आई? ये बॉल कौन मार रहा है बार बार मुझे? अभी रुक जा, इस बॉल की तो। अरे कहीं बॉल में जादू तो नहीं आ गया? फिर आ गई। अरे भाई मुझे कुछ छोड़ दिया। अरे भाई पहचान ले मुझे। आज तुझे बहुत मारेगा। मैं तो भाग रहा हूँ। आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब करके भाग जाओ।